जी अस्सलाम वालेकुम जनाब, सब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। मोहम्मद अरसलान बात कर रहा हूँ। अरसलान एग्रो से लाहौर की डीलरशिप है मेरे पास यूनिवर्सल ट्रैक्टर की। ये माशाल्लाह एक और ट्रैक्टर डिस्पैच किया है। ये चकवाल जा रहा है। आबिद साहब हैं दुबई से, उन्होंने मंगवाया है। टोटल ऑनलाइन पेमेंट हुई है और बिल्कुल उनकी गैर मौजूदगी में ट्रैक्टर को अच्छी तरह हम डिलीवर कर रहे हैं। मेरा नंबर नोट कर लें 032048817999। जी ये ट्रैक्टर लोड हो रहा है। ये इंशाल्लाह अब जाएगा चकवाल।